दोस्तों एक ट्रैक्टर खरीदना हर किसान का सपना होता है और वो ट्रैक्टर खरीदना चाहता है, लेकिन ट्रैक्टर खरीदने से पहले उस ट्रैक्टर के बारे में बहुत सी चीज़ें वो सर्च भी करता है। तो इसी के कड़ी में आज हम आपके लिए लेके आए हैं आयशर 485 ट्रैक्टर का रिव्यू। किस तरह ये ट्रैक्टर दिखता है और कैसी इसकी प्राइस है और ये अपने प्राइस के साथ कितना न्याय कर पाता है, क्योंकि इसके कंपैरिजन में और भी बहुत से ट्रैक्टर हैं। तो किस तरह की लुकिंग है और किस तरह काम करता है, सबसे पहले देखते हैं इस ट्रैक्टर को। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं एग्रीटेक गुरुजी और मैं हूं सुरेश जाट। दोस्तों आज के वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और पास आए घंटे के निशान को दबा लें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो आपको इसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो इससे मेरा हौसला बढ़ेगा और हो सकता है मैं कुछ छोटी मोटी अच्छी जानकारी आपके लिए ला सकूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो देखते हैं। सब आ गए हैं आयशर ट्रैक्टर शोरूम चित्तौड़गढ़ में। अब देखते हैं ट्रैक्टर को। सामने फ्रंट लुक से देखने में काफ़ी शानदार और काफ़ी हैवी बम्पर है जो आपको ट्रैक्टर को उठने से रोकेगा। आयशर का लोगो लगा हुआ और ये है एयर कूल्ड फैन जो कि गर्म हवा बाहर फेंकता है और ठंडी हवा इंजन को देता है, जिसमें पानी की जरूरत नहीं होती है। ट्रैक्टर एयर कूल्ड के बेस पे चलने वाला भारत का इकलौता ट्रैक्टर है। ये साइड में टूल दिया गया है इंडिकेटर के बिल्कुल ऊपर। काफ़ी स्पेस है, अंदर बड़ा है जिसमें अपन सामान रख सकते हैं। और टायरों की बात करें तो काफ़ी बड़े टायर हैं, चौड़े टायर 14/6/28 के, जो कि काफ़ी अच्छी ग्रिप देते हैं, जो स्लिप नहीं होते हैं। बड़े टायरों का यही फ़ायदा है। ये इंडिकेटर के ऊपर बैक लैंप दिया है जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, जो रात को अपने को पीछे देखने में कहीं कोई दिक्कत नहीं होती है। और ये पीटीओ है, इसमें ऑप्शनल में रिवर्स पीटीओ भी आता है। और जो एडजस्टेबल लीवर टांगे हैं, इस साइड से देखने में भी आपको यही चीज़ दिखेगी शानदार इंडिकेटर के साथ। इसका जो साइलेंसर देख रहे हैं आप, काफ़ी बड़ा साइलेंसर दिया गया है। इस साइलेंसर से फ़ायदा यह है कि ट्रैक्टर की जो आवाज़ है वो काफ़ी प्यारी बन जाती है। अब ट्रैक्टर को ऊपर चल के देखते हैं कैसा है ये ट्रैक्टर। ये लीवर है, ये जो खींच के उठाने वाला लीवर है, और सीट एडजस्टेबल है जो आगे पीछे भी सीट को हम कर सकते हैं। लुकिंग में सिल्वर कलर के साथ इसका कोई मुकाबला नहीं, शानदार लुकिंग के साथ ये ट्रैक्टर दिखता है। अब ऊपर बैठ के देखने के बाद ये ट्रैक्टर अपन को कुछ इस तरह से दिखाई देता है, बैठने में बड़ी आसानी। और जो इसका डैशबोर्ड है, काफ़ी स्टाइलिश डैशबोर्ड है, डिजिटल डैशबोर्ड भी कह सकते हैं। साइड मिरर भी दिया हुआ है। और जो इसकी सीट है, इसको एडजस्ट करने के साथ इसको बैठने में इतनी आरामदायक महसूस होती है कि आपको कहीं कोई समस्या नहीं आएगी। ओवरऑल लुकिंग की बात की जाए तो ट्रैक्टर काफ़ी प्यारा ट्रैक्टर है। अगर ओवरऑल ट्रैक्टर की लुकिंग की बात की जाए तो कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें मैं छोटी छोटी चीज़ें आपको बताऊं, आपको पता है कि सारी चीज़ें इसमें आयशर में कमाल की चीज़ें बनी हुई हैं। जो रिवर्स पीटीओ से लगा के सारी चीज़ें ऑप्शनल, लेकिन मैं जो मेन चीज़ इसमें दिखाना चाह रहा हूँ है कि ये ट्रैक्टर एयर कूल्ड बेस्ड है, यानी कि इसमें कूलेंट या पानी की जरूरत नहीं लगती। ये जो तीनों चीज़ें आप फैन देख रहे हैं, ये फैन क्या करते हैं, सीधा ट्रैक्टर में ठंडी हवा देते हैं इंजन को और गर्म हवा बाहर फेंकते हैं। ये भारत की एक ऐसी इकलौती टेक्नोलॉजी है जो कि एयर कूल्ड ट्रैक्टर बनाती हैं। ऐसा नहीं है, वाटर कूल्ड ट्रैक्टर भी इनके आते हैं, लेकिन एयर कूल्ड ट्रैक्टर के साथ आयशर 485 इन्होंने दिया हुआ है। ये टेक्नोलॉजी कैसी लगी आपको, ये बात कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये था लुक। अब इसकी बात करते हैं प्राइस और इसके स्पेस के बारे में। तो दोस्तों वीडियो देख लिया आपने, किस तरह की लुकिंग है और किस लुकिंग के साथ ये ट्रैक्टर कितना प्यारा लग रहा है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और ट्रैक्टर आयशर का सबसे बेस्ट सेलिंग ट्रैक्टर है, सबसे ज़्यादा बिकने वाला ट्रैक्टर है 385। अभी ये कुछ बदलाव के साथ नए लुक में आया है। ये ट्रैक्टर आपको कैसा लगा, इसके बारे में आप अपनी राय कमेंट करना ना भूलें। लेकिन अब सबसे बड़ी बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में। इसकी कीमत 6,10,000 से शुरू होकर लगभग 6,90,000 यानी बराबर 7 लाख रुपये मान सकते हैं। अब 7 लाख रुपये की प्राइस रेंज में आने का इसके पीछे कारण भी है, क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें ऑप्शनल है, जैसे डबल क्लच हो गया, पावर स्टीयरिंग हो गई, रिवर्स पीटीओ हो गया। इसी चीज़ों के साथ ये इसकी प्राइस भी काफ़ी बढ़ जाती है। हालांकि ये बात आप पे डिपेंड करती है कि इस चीज़ को आप लेना चाहते हैं या नॉर्मल
ट्रैक्टर लेना चाहते हैं। लेकिन इस प्राइस रेंज में अगर हम दूसरी कंपनियों की बात करें तो फार्म ट्रैक का 45 सुपर मैक्स भी आ जाता है। लेकिन अब होता है कि जो आइसर के दीवाने हैं या जिनने आइसर ही चलाया, जिनको आइसर ही लेना, तो उनको कोई दूसरा ट्रैक्टर पसंद भी नहीं आएगा। फिलहाल इस प्राइस रेंज के साथ ये ट्रैक्टर आपको कैसा लगा, इस बारे में अपनी राय जरूर कमेंट करना। अगर आपके पास ये पहले से ही ये ट्रैक्टर है तो किस तरह ये काम कर रहा है, या इस ट्रैक्टर के साथ आप कौन सी समस्या का सामना करें, इस बारे में आप अपनी राय कमेंट कर सकते हैं। और वैसे तो ट्रैक्टर काफ़ी शानदार है, मुझे पर्सनली बहुत पसंद आता है। क्यों कि एयर कूल्ड टेक्नोलॉजी के साथ है, वाटर कूल्ड टेक्नोलॉजी नहीं है। और मेरा जैसे कि आप जानते हैं कि फोर्ड 3600 ट्रैक्टर है, जिसमें बहुत पानी डालना पड़ता है और पानी की समस्या से मैं जूझता रहता हूं, तो मुझे पर्सनली ट्रैक्टर बहुत पसंद आता है। फिलहाल आपके क्या विचार है इस बारे में, अपनी राय कमेंट करना ना भूलें। और अगर यहाँ तक वीडियो देख ही लिया तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिलहाल वीडियो देखने का आपका फिर से धन्यवाद। अगर आपका कोई शिकायत या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। जय जवान, जय किसान।